साला ये चिकन पता नहीं चल रहा है, मेल है कि फीमेल है। शेफ को पूछना पड़ेगा। शेफ शेफ शेफ, हाँ थोड़ा सुनिए। हाँ बोलिए। शेफ ये चिकन मेरे को पता नहीं चल रहा है, मेल है कि फीमेल है। चिकन पता नहीं चल रहा मेल है कि फीमेल है। एक काम करो, चिकन को बनाओ, अगर वो पक गया तो मुर्गा है, ना पकी तो मुर्गी है। क्या जोक मारा भाई।